ये वाली चैन चढ़ा रही है। हाँ। ओहो चैन चढ़ गई। ये चैन तो चढ़ गई पूरी तरीके से। ये चैन कवर किसने खोली है? हाँ। तूने खोली है? हाँ। अच्छा। हो गया। अब दोबारा ठीक करना पड़ेगा। देख सकते हैं चैन लूज है यहाँ से काफ़ी ज़्यादा। अब इसको खोल के पीछे करेगी परी, चैन हो जाएगी टाइट। ये लूज कर लिए परी। दोनों साइड से लूज होंगे। ठीक है, कर लिया। कर लिया। अब पहिया थोड़ा सा पीछे करेगी तो ये चैन टाइट हो जाएगी। और ये खाइए लगा के। कर। परी की वीडियो बन रही है, देखो। सही है। लगते नहीं है लेकिन त्रिपुरा